अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं आप तमाम दोस्तों का अपने यूट्यूब चैनल पे वेलकम करता हूँ। तो मेरी रिक्वेस्ट है तमाम दोस्तों से कि वीडियो शुरू से एंड तक देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो रिसीव हो जाए। अच्छा तो चले हम चलते हैं वीडियो की जानिब। तो इसमें काफ़ी सारे मसले होते हैं। आप मोबाइल शॉप वालों के पास जाती हैं तो वो कहते हैं जी आपके मोबाइल का साउंड लॉक है, इसका ये ख़राब है, वो ख़राब है। ऐसा कुछ नहीं होता। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपके मोबाइल की सेटिंग में से आपके मोबाइल की आवाज़ बंद हो जाती है। तो मैं आज आपको बताता हूँ कि इस सेटिंग को कैसे ठीक करें, आवाज़ को कैसे बहाल करें। जब आपका मीडिया ऑफ हो जाता है ना, तो फिर कोई भी आवाज़ नहीं आती है आपको, ना रिंगर की आती है, ना स्पीकर की आती है, किसी किस्म की आवाज़ नहीं आती क्योंकि स्पीकर मीडिया बंद हो जाता है ना। अच्छा तो आपको चले हम चलते हैं वीडियो की जानिब। मुझे एक दोस्त की रिक्वेस्ट भी आई थी कि भाई इस तरह मेरे मोबाइल का मसला है तो आप प्लीज़ वीडियो बना दें कोई। तो मैं आपको बताता हूँ कि आप घर बैठ के कैसे कर सकते हैं इस मसले का हल। तो आपको करना क्या, आपके पास कोई भी सैमसंग फ़ोन है, J7 है, J5 है, J6 है, J3 2 जो भी एनी1 ठीक है, या कोई नोट का कोई मोबाइल है या कोई भी किसी किस्म का मोबाइल भी है तो आप उसमें ये सेटिंग कर सकती हैं। तो आपको करना क्या है कि आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद सबसे पहले आपने साउंड एंड वाइब्रेशन चेक करना है। इसे खोल के इसे आपने चेक कर लेना है। अपना वॉल्यूम चेक कर लें कि मोबाइल का वॉल्यूम भी ठीक है आपका। तो यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। एडवांस में जाके, साउंड में जाके कुछ दोस्त होते हैं जो कि सेटिंग ख़राब कर लेती हैं। चलिए मैं आपको इसकी मेन सेटिंग में लेके जाता हूँ, यहाँ से इस मसले का हल होता है। तो आपने एक्सेसिबिलिटी लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा। तो आपने सबसे पहले एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर लिए, यहाँ पे आ गया जी स्क्रीन रिकॉर्डर, हेयरिंग पे आपने जाके क्लिक करना है। ये लिखा हुआ एडजस्ट दी ऑडियो टू हेल्प योर हेयरिंग और यूज़, इस पर क्लिक कर देना। अच्छा ये देखें जी, यहाँ पे लिखा हुआ म्यूट ऑल साउंड्स। जब आप इसको ऑन कर बैठते हैं ना, गलती से हो जाता है ये ऑन, तो आपको जो आपकी ऑडियो है, म्यूज़िक है, कुछ भी है, वो सब कुछ बंद हो जाता है। तो इसको आपने ऑफ़ रखना है। जब ये ऑफ़ होगा तो ज़ाहिरी बात है कि आपको कोई भी इस तरह का मसला पेश नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट आती है, मोबाइल शॉप पे जाते हैं, वो काफ़ी कॉस्टली पैसे भी ले लेते हैं। कहते हैं जिसका सॉफ्टवेयर होना है, इसका मीडिया लॉक है, ये है वो है, लेकिन इस तरह का कोई मसला नहीं होता। तो आप इस तरह बआसानी अपने मोबाइल का जो है मसला हल कर सकते हैं। और अगर आपको इसके मोबाइल के बारे में कोई और कुछ पूछना हो या आपको ना समझ आ रही हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। और बाकी कुछ वीडियोस बना के मैंने दी भी हुई हैं अपने चैनल पे। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। शुक्रिया।